वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आप लोगों के साथ अलीन सर और आप लोग देख रहे हैं जॉब्स फॉर यू। आज आप लोगों को बताते हैं कि पंजाब पुलिस के जूनियर क्लर्क का टेस्ट था। ठीक है, तो आज है बरोज 14 दिसंबर का दिन और आज जूनियर क्लर्क का पेपर था जिसमें स्टूडेंट्स कितने अपेयर हुए हैं 50 to 60 के प्लस 50-60 हज़ार स्टूडेंट्स ने ये पेपर दिए। इस पेपर के सबसे पहले आपको बताते हैं कि कितने मरले हैं। 3 मरले हैं, 3 स्टेप्स हैं। नंबर 1 आज जो एमसीक्यू टेस्ट हुआ है वो है, उसके बाद टाइपिंग टेस्ट, प्रोफिशिएंसी टेस्ट, उसके बाद जो है इंटरव्यू और उसमें आपके एकेडमिक मार्क्स देखे जाएंगे। ठीक है, आज के पेपर के बारे में आपको थोड़ी इन्फॉर्मेशन देते हैं कि आज का पेपर कैसा हुआ है। आज का पेपर जो है वो ज़्यादा ना मुश्किल था ना आसान था, 50-50% था। लेकिन जिन स्टूडेंट्स ने तैयारी की है अच्छे से, तो उन लोगों के लिए तो ये बड़ा ही ज़बरदस्त है कि वो लोग ये बड़े अच्छे से पास कर सकते हैं, क्योंकि जो नेक्स्ट फेज़ है उसमें फिर टाइपिंग का टेस्ट लिया जाएगा। आज के टेस्ट में अगर आप लोग 50 से 60 नंबर ले लेते हैं 100 में से, तो आप लोगों को उम्मीद है टाइपिंग टेस्ट के लिए कॉल की जाएगी। और जो टाइपिंग टेस्ट है वो बड़ा ही मुश्किल होता है, क्योंकि उसमें 25 वाला तो पास है। एक उनका क्राइटेरिया है कि अगर आपकी 25 की टाइपिंग की स्पीड निकलती है तो आप लोग पास आते हैं। लेकिन आप लोग ये देखें कि एक किस्म का उनका ये रूल है कि 100 में से 25 वाला पास है। ठीक है, अगर आप वहाँ पे टाइपिंग की स्पीड निकालते हैं 30 की, 35, 40, 45, 50, 60, 70, आप लोग खुद देखें आप लोग कैसे मेरिट पर ऊपर आएंगे। तो ये क्राइटेरिया होते हैं उनका, ये किसी किसी स्टूडेंट को पता होता है जो ज़्यादा एग्जाम देता है या जो क्वालिफाई कर जाता है, उसे बाद में पता चल जाता है। लेकिन ज़्यादातर स्टूडेंट्स को इस चीज़ का नहीं पता कि टाइपिंग के जो मार्क्स कितने लगते हैं। टाइपिंग के मार्क्स 100 में से 25 वाला पास है, यानी कि 25 की टाइपिंग वाला पास है। लेकिन अगर आप लोग ज़्यादा टाइपिंग निकालते हैं 30, 40, 50, 60, तो इसी तरह आप लोग मेरिट पर ऊपर आ सकते हैं। और उसके बाद जो है प्रोफिशिएंसी टेस्ट होना है, उसमें वर्ड, एक्सेल, पावर पॉइंट वो बड़ा इजी होता है, ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। आप लोग मेन चीज़ें देख लें, एक्सेल में फार्मूलाज वगैरह, और उसमें पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन, और वर्ड में आप लोग टेबल बनाना और साइज कम करना, ज़्यादा करना, मार्जिन, ये चीज़ें पूछी जाती है। 10-10 नंबर के होते हैं, तो टोटल 30 नंबर होते हैं इसके प्रोफिशिएंसी टेस्ट के। 25 नंबर होते हैं टाइपिंग टेस्ट के। 25 की टाइपिंग निकालनी ज़रूरी है। अगर आप लोगों के यहाँ एमसीक्यूज़ में 100 में से 80 भी मार्क्स आ जाते हैं, 90 भी आ जाते हैं, लेकिन आप लोग वहाँ पर टाइपिंग की जो स्पीड है वो 25 से कम निकालते हैं, 24 भी इवन की आपकी आ जाती है, तो आप लोग फेल कंसीडर किए जाते हैं। आप लोगों को नेक्स्ट टेस्ट में अपेयर नहीं किया जाएगा, इंटरव्यू के लिए आप लोगों को कॉल नहीं की जाएगी। तो इसलिए आज का टेस्ट अब बड़ा ही इम्पोर्टेंट था। अगर आप लोग आज क्वालिफाई कर जाते हैं, आज का जो मेरिट सुनने में आ रहा है वो रखेंगे 50 प्लस, क्योंकि स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा है, 50 to 60 प्लस रखेंगे। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट भी होना है, टाइपिंग में अच्छे खासे स्टूडेंट्स निकल जाते हैं। तो पीपीएससी ने यही सोचा है कि अभी हम 50 to 60 वाला मेरिट रखेंगे और उसके बाद टाइपिंग का टेस्ट लिया जाएगा। जो लोग टाइपिंग में अपेयर होंगे और वो अगर क्वालिफाई कर जाते हैं तो उन्हें आगे इंटरव्यू के लिए कॉल की जाएगी, अदरवाइज वो लोग फेल कंसीडर किए जाएंगे। आप लोग तैयारी करें अच्छे से। हमने अपने चैनल्स पर काफ़ी वीडियोस अपलोड की हुई हैं टाइपिंग से रिलेटेड। अगर आप लोगों की टाइपिंग की स्पीड कम है और आप लोग इंक्रीज़ करना चाहते हैं, आप लोग हमसे कमेंट्स में भी पूछ सकते हैं कि हम लोग सर कैसे अपने टाइपिंग की स्पीड इंक्रीज़ कर सकते हैं। हम आपको अच्छे अच्छे टिप्स देंगे जिससे आप लोग अपनी 15 से 20 दिन में या 1 महीने तक ही आप लोग अपनी टाइपिंग की स्पीड इम्प्रूव कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। गुड लक, अल्लाह हाफिज़।